हेलो गाइस। जैसा कि पिछले वीडियो में आपने देखा कि हमने रैम की अनबॉक्सिंग करी थी। इस वीडियो में हम उसे इंस्टॉल करके बताएंगे। तो फटाफट से हम अपना लैपटॉप ओपन कर लेते हैं। उसके बाद मैं आपको इंस्टॉल करके बताता हूँ। हमने सारे स्क्रूज को तो अब खोल लिया है। बस इसे थोड़ा सा ऐसे आप एक कार्ड का यूज़ कर सकते हैं जैसे मैंने किया। बस आपको एजेस पे स्लाइड करते जाना है और ये अच्छी तरह से खुल जाएगा। मुझे पता है पीछे से कुत्तों की आवाज़ आ रही है, बट ये वीडियो मैं रात को 2 बजे शूट कर रहा हूँ। यहाँ रैम का स्लॉट है, इस जगह हमें रैम की स्लॉट लगानी है। मतलब इस जगह हमें रैम लगानी है। और रैम आपको उसके जो कट है ना वो बीच में उसके हिसाब से लगानी है। तो यहाँ पे जैसा मैं देख पा रहा हूँ ये स्टिकर वाली साइड नीचे होगा। और बस इसे लगा करके अब धीरे से नीचे नीचे तरफ प्रेस डाउन करेंगे ना तो ये लग जाएगा। ये लग गया। ठीक है। देखते हैं अब हम इसका ढक्कन लगाते हैं अब। और चेक करते हैं कि ये रैम इंस्टॉल हुआ कि नहीं, हमारा लैपटॉप चालू हो रहा है या नहीं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कीबोर्ड की लाइट जल गई है पर डिस्प्ले में अभी भी कुछ नहीं आया। 2 मिनट और रुक जाते हैं। ये देखें हमारा डिस्प्ले चालू हो चुका है। और मैं इसके बाद एक बार ये बूट हो जाए तो मैं इसके बाद आपको इसके रैम की कैपेसिटी दिखाता हूँ। चलिए ये बूट होने हो चुका है। अब देखते हैं इस रैम हमारा सही से इंस्टॉल हुआ या नहीं।
जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारा रैम यहाँ 16 GB दिखा रहा है, तो हमारा रैम सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरा काम पसंद आया तो लाइक करें। तब तक के लिए शुभ रात्रि, शब बखैर।